just start with the more of the technical approach. The major points which I want to cover, just give you a short overview of what the project is, how the design process was being carried out. Since there were international designers, the resident designers associated with the project, the key element, as Sumant mentioned, you know, the communication and the coordination, the integration and everything was a challenge to be followed. There were few challenges also which we had, since the hotel was an operational hotel and the guest and, the functions and everything was on. So Taj being the premium brand, we had to, follow all the disciplines, maintain, the logistics of the guest and couple of things. So there were a couple of challenges which I'll actually share with you and how we overcome that. The management execution process, how we followed throughout the project once that was there. And other key findings, what I would like to highlight you all, this was the short listing of, what we could have done it with. The project just basically was a refurbishment of the existing space. The property was, as you all know, Rama Regency, started with Rama Regency, then Holiday Inn, and now Taj Gateway, right? The owners were JHM Hotel, JHM Group of Hotels. They are based in Orlando, USA, and they have their office here in Surat, same property. The international designers were D&D, Duncan Miller and Designs from US. They were the basically designer architects, providing the design intent of, how the interior has to look, what are the finishes they need to use. I'll just move on, to the next slide, couple of the design concepts we used to get. And there were the resident interior designers from Mumbai, GKKSSA, who did our all the working drawings and, basis of the localness of the project. They used to convert the materials and the finishes to our local context. The service consultants, MEP, were Pankaj Dhakar and Associates from Ahmedabad. And the turnkey interior contractors were Infinity from Mumbai. There were a couple of phases which we had, initially phased out during the renovations of the whole property. The property was basically to be compiled, in all the aspects, starting with the public phases, the lobby, the tea lounge, the restaurants. The second phase being the kitchen area, the retail lobby, and the ballrooms. Third phase was the meeting room, the business center, the conference rooms, the guest rooms above the, fifth and the seventh floor, and the final phase was the basement. This was the complete phase of renovation, which was planned for Taj. I'm going to speak about the first phase, which is, the public spaces. Now, this was the moonshots, which we used to get from the US team, saying that, the intent has to be followed in a similar way. The finishes, I would say the colors and the play of the furniture and everything which later on was transported into, the resident architects through the working drawings. So this was one for the lobby. I see all major things being implemented on site. You see the Starbucks design of the ceiling, the ottomans, the mural behind the reception desk, the seating sofas, the reception desk. So this was basically an inspiration of the materials and finishes and the type of furniture and everything what they were looking for. This is basically for the T3, the tea lounge. Again, the tree of life, the element there, the niches and the carpets and the type of furniture. And this is one for the specialty restaurant, which is Spice. Couple of, drawings and the concepts for the furniture, the carpets. Now this. Myself, Nikhil Gupta, I'm the managing director of MD Group, Rudra TMX. To tell you about Rudra TMX, we are a brand of TMT bars. We are using German technology Thermex, and that is why the short form TMX. Rudra TMX, the TMX stands for Thermex. TMT is one product which does not have a lot of brand value in today's world. All the builders and probably the construction people, they look for cheaper material. One thing I would like to tell the viewers through the channel, no matter you construct your own house or you buy a flat, you can change your furniture, you can change your paint, you can change your tiles every 3 months, 3 years, whenever you feel like. But once the construction is done, you cannot change the steel for the lifetime. So try to use better quality steel.
so that you give safety to your family, you give safety to the buyer to whom you sell your product, product as in the flats. So try using better quality steel and try using Rudra TMX. We assure you the quality. Since we are we have collaborated with German technology, I'm sure you understand Germans are known best for their technology. And we would like to thank the organizers, Surgenum. They've given us a very good opportunity to meet the clients, meet the buyers directly, and showcase our product. And we request them to organize such exhibitions every year. And we wish the channel all the best. So wish them good luck. Thank you. माय नेम इज़ सुशील केवनानी, AGM मार्केटिंग डायमंड TMT. हमारी कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग TMT बार्स का, रीइंफोर्समेंट बार का, उसमें सारे ग्रेड 415, 500, 500 डी, CRS ग्रेड सारे बनाते हैं. आवर प्लांट इज़ बेस्ड इन भावनगर. वी मेड TMT फ्रॉम लेटेस्ट टेमको टेक्नोलॉजी विच टाटा ओनली हैज़ इन इंडिया. और प्लांट स्टेटेड इन भावनगर. Surgenum has approached us in the previous month for participating in this seminar, and we have quite good experience. We have quite target audience footfalls. And best wishes to from Diamond TMT. Best wishes to Spin TV. तेरी कंपनी का नाम है टेलेसिया UPVC विंडो एंड एल्यूमिनियम. हमने Surgenum में पार्ट लेकर काफ़ी अच्छा फील कर रहे हैं. हमें एक बेसिक प्लेटफॉर्म मिला है और हमें अपना बिजनेस आगे एस्टैब्लिश करने का काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है. इसलिए हम Surgenum का काफ़ी हद तक आभार मानते हैं और Surgenum को भी शुभकामना और अपनी जो चैनल है स्पिन उनको भी शुभकामना. और इन फ्यूचर सफट आगे कदम से कदम बढ़ाए, वही हमारी शुभेच्छा है. अमित भगत बोल रहा हूँ. मेरी कंपनी का नाम श्री रंग कला ग्लास डिज़ाइन है और हमारी कंपनी में इंटीरियर और आर्किटेक्चरल जो भी ग्लास प्रोडक्ट्स हैं वो मेक टू ऑर्डर बनाई जाती है. जैसे किचन वेयर है, ग्लास किचन प्रोफाइल है, टेबल टॉप्स है, आर्किटेक्चरल प्रोडक्ट है, ग्लास पेंटिंग है, म्यूरल्स है. काफ़ी सारी रेंज इंटीरियर और आर्किटेक्ट डिज़ाइन के लिए बनाई जाती है और जो आप अपने होम में, अपने ऑफिस में यूज़ करते हैं और कर सकते हैं, जिससे आपकी ऑफिस और घर का लुक बढ़िया हो सकता है. और इसकी वाइड रेंज है, वो भी आप हमारी www.rangkalaglass.com पे जाके आप देख सकते हो. वहाँ पे आपको बहुत सारी डिटेल, बहुत सारी प्रोडक्ट आपको मिल सकती है. और Surgenum को हम बेस्ट विशेस देते हैं जिन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया कि हम अपनी प्रोडक्ट को अच्छी तरीके से डिस्प्ले कर सकें. स्पिन को बहुत शुभकामना देते हैं जिन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया. हमारा प्रवेश डोर प्रवेश कारविन. हम फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट हुए यहाँ Surgenum इंटीरियर में, तो इतना अच्छा है Surgenum वाला कि छोटी छोटी चीज़ें ध्यान दी जाती है और प्रोवाइड किया जाता है सब कुछ. और मेरी प्रवेश कंपनी के बारे में मैं कहूँ तो प्रवेश डोर 80 रुपया से लेके 800 रुपया तक स्क्वायर फुट के डोर हम बनाते हैं. इसके सिवाय इंटीरियर कार्विन में भी हम कोरियन में 800 रुपये से लेके 2000 तक की इंटीरियर कार्विन हम प्रोवाइड करते हैं. हम न्योता देते हैं इंटीरियर डिज़ाइनर लोग को, आर्किटेक्ट लोग को और व्यापारी लोग को कि हमको सबका साथ, सबका विकास लेके हमको चलना है. थैंक यू. और ये इंटरव्यू लेने के लिए स्पिन टीवी को भी बहुत बहुत धन्यवाद मेरी ओर से. मेरा नाम उर्वेश है. एक्चुअली हमारी कंपनी का नाम अमेजिंग आर्ट्स
हमारा स्पेशलिटी हमारा है, हम लोग 3D के अंदर काम करते हैं। कोई भी मटेरियल के ऊपर हम लोग 3D के अंदर डेवलप करके देते हैं, एज अ कस्टमाइज प्रोडक्ट हम लोग बना के देते हैं। शुरुआत 2 साल पहले किया था और आज हमारे पास इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हम लोग कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना के देते हैं। और ज़्यादातर हमारा काम ये कोरियन के ऊपर आप जो देख रहे हैं वही मैक्सिमम हम लोग काम करके दे रहे हैं अभी। उसके अलावा MDF एक्रेलिक के ऊपर और इवन वुड के ऊपर भी हम लोग सारा काम करके दे सकते हैं। यहाँ आके ये एग्जीबिशन से आके हमको बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है और ऐसा लगता है कि इसके बाद हमारा काम जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऑल द बेस्ट टू स्पिन टीवी चैनल्स। माय नेम इज़ महर्षि कवैया, मैं इंटीरियर डिज़ाइनर हूँ और आर्ट कंसल्टेंट हूँ और यहाँ पे इन लोगों का मैं वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कर रहा हूँ। और ये वर्कशॉप के अंदर बच्चों को सिखाते हैं कि एक बच्चों का जो मटेरियल है लोकल ट्रेड का, वो मटेरियल के साथ उनको खेलना है, जैसे कि मेटल है, ग्लास है, टाइल्स है, सीमेंट है, स्टोन है, ये सभी मीडियम के अंदर ये लोग एक्सप्लोर हो गए। उसके बदले में उन लोग को ये फ़ायदा होता है कि ये मटेरियल अगर वो लेने जाएंगे बाहर तो उनको नहीं मिलेगा कोई जगह से, और इतने सारे मटेरियल उनको फ्री में मिलेंगे और उनको फैकल्टीज यहाँ पे मिलेगी जो एकदम सिखाने के लिए तत्पर हो। और दूसरी बात कि ये मटेरियल को यहीं पे बनाएंगे और 2 दिन उसको एंजॉयमेंट भी करेंगे। तो ये एग्जीबिशन में मतलब किसने, आप लोग का एसोसिएशन कैसा रहा सर्जनम के साथ? इसके अंदर सर्जनम के अंदर ऐसा है कि इसके अंदर पूरे 2 लोगों का कॉम्बिनेशन हुआ है, एक तो आर्किटेक्ट्स एंड इंटीरियर डिज़ाइनर्स एंड सिविल इंजीनियर्स, 3 लोगों ने मिलके ये पूरा ऑर्गेनाइज किया हुआ है। और इसके अंदर ट्रेड मेंबर को ये फ़ायदा रहेगा कि आर्किटेक्ट्स के साथ डायरेक्ट उनके साथ कम्युनिकेशन हो जाएगा और जो इंटीरियर डिज़ाइनर्स है वो लोग को भी यहाँ पे उनके क्लाइंट के साथ आना है तो इजीली आ सकते हैं। फर्स्ट स्टेज के अंदर ऐसा है कि अगर ये ट्रेड मेंबर्स है यहाँ पे जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया है और उनको फ़ायदा यह रहेगा कि डायरेक्टली आर्किटेक्ट्स और इंटीरियर डिज़ाइनर्स उन लोगों ने पूरा ऑर्गेनाइज किया है, डायरेक्ट फ़ायदा ये होगा कि उन लोग के साथ डायरेक्ट उनकी पहचान हो जाएगी। जो क्लाइंट आएंगे उनको कुछ प्रॉब्लम है और उनके आर्किटेक्ट्स और इंटीरियर डिज़ाइनर्स यहाँ पे है तो उनके साथ वो स्टॉल पे जाके वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सर्जनम में आपको मतलब कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है यहाँ पर आपका एक्सप्लोर करके इन स्टूडेंट्स जो भी हैं यहाँ पर? सर्जनम के अंदर जो बच्चे आते हैं इसमें 3-4 कॉलेज के बच्चे हैं, इसके अंदर काफ़ी कुछ वर्कशॉप्स हमने किए हैं। ये मेरा वर्कशॉप है जिसके अंदर मैं ट्रेड मेंबर से जो भी मटेरियल मिलता है पूरा मटेरियल लेके उसको बच्चों के पास रखता हूँ और बच्चे उसमें से कुछ न कुछ नया बनाएंगे। इसमें एक चीज़ ये होती है कि ट्रेड मेंबर्स को ये लगता है कि भाई हमारा मटेरियल बच्चे यूज़ कर रहे हैं और फ्यूचर आर्किटेक्ट्स होने वाले ये लोग, तो मटेरियल का भी पहचान हो जाएगा उनको और दूसरा उनको मटेरियल के साथ साथ जो प्रोडक्ट कहाँ मिलती है वो भी पता चल जाएगी। नीरज नायक एंड आई एम बाबीज इंजीनियर। सो हाउ यू आर एसोसिएटेड विद द सर्जनम एग्जीबिशन? वी बोथ आर टीचर्स फ्रॉम सार्वजनिक कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी सूरत एंड वी आर एक्सपर्ट इन ऑर्गेनाइजिंग लॉट्स ऑफ इंटरेक्टिव एक्टिविटीज फॉर स्टूडेंट्स। सो वी हैव स्पेशली डिजाइन अ ट्रेजर एक्टिविटी एंड मैम विल एक्सप्लेन अबाउट इट। Designed this treasure hunt specially to acquaint students, especially of architecture as well as of interior design, with the various products that are displayed in Sarjanam, as well as making them more familiar with various products associated with the construction industry, because ultimately they are going to end up in the construction industry or they're going to be associated with the construction industry in some way or the other. So various products, by way of the treasure hunt, we are going to familiarize them with the various products. Yes, we would like to convey our regards to Spin TV and we would like to say that many more local channels like this, if they are in operation, a whole lot of industries, real estate. So I think when a TV or media becomes more localized, then I think it is beneficial for the consumers as a whole.
प्रोडक्ट्स हम पिछले 7 साल से बेच रहे और सर्जनम में फर्स्ट टाइम हम आए, बहुत ही प्यारा रिस्पॉन्स है, कलेक्शन भी अच्छा है हमारे पास, तो उसी की वजह से रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है हमें। राधा कृष्ण की पेंटिंग्स कुछ डिफरेंस है मेरे पास, जैसे बुद्धा राधा कृष्ण जो यहाँ पे ज़्यादा सेल हो रही है। हम लोग यहाँ पे प्रिशा करके ब्रांड को अभी हम लोग इसको प्रमोट कर रहे हैं यहाँ पे और बहुत बढ़िया रेस्पॉन्स मिला है और हमारी जो प्रोडक्ट है इट इज़ ऑल यूरोपियन विथ एन सुपर क्वालिटी, सो इफ यू यूज़ यू विल लाइक इट एंड द रेस्पॉन्स इन ट्रिपल आई डी सर्जनम इज़ द बेस्ट एंड द वेरी गुड प्लेटफॉर्म फॉर एनी इंटीरियर डिजाइनर प्रोडक्ट्स एंड द वेरी वेल बेस्ट विशेज टू द स्पिन टीवी चैनल एंड थैंक्स अ लॉट। हाय माय नेम इज़ दीपेश अशोक गुरनानी, मैं सर्जनम एग्जीबिशन में मेरा खुद का स्टॉल है फर्नीचर का, मेरी फर्नीचर कंपनी का नाम है इंस्टाइल इंटीरियर्स, जिसमें आपको वाइड रेंज ऑफ सोफ़ास मिलेंगे, रिक्लाइनर्स मिलेंगे, बेड्स है, डाइनिंग टेबल्स है, हम कंप्लीट इंटीरियर बिजनेस सोल्यूशन में डील करते हैं। एक्चुअली हमारा आउटलेट्स ऑल ओवर इंडिया में 17 सिटीज़ में है, हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट है, खुद मैन्युफैक्चर करते हैं हम। आफ्टर एग्जीबिशन हमारा बेसिकली होलसेल का काम है, बेसिकली हमारा पर्पस है सर्जनम एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करने के लिए, क्योंकि यू आर गेटिंग अ डिस्काउंटेड प्राइस ओवर और आपको वाइड रेंज आपको एक ही इसमें लॉट में देखने के लिए मिलता है। एंड आई होप सर्जनम डज वेल एंड बेस्ट विशेस फ्रॉम स्पिन टीवी एज वेल। हमारा यूनी मेपल मॉड्यूटेक फर्नीचर मॉड्यूटेक प्राइवेट लिमिटेड के फर्म्स है और सर्जनम में हम लोग ने पार्टिसिपेट किया है, रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है और हमारा जो प्रोडक्ट है वो भी बढ़िया है। हम लोग मॉड्यूलर फर्नीचर बनाते हैं, ऑफिस रिलेटेड रेजिडेंस फर्नीचर भी बनाते हैं, यहाँ पे हमने जो भी है बेसिक मतलब ऑफिस फर्नीचर रखा हुआ है पूरा और सर्जनम का जो रिस्पॉन्स है बढ़िया है। पिन टीवी ने जो मतलब ये मीडिया कवरेज किया है उसके लिए बेस्ट विशेस। आई एम पंकित दोषी एंड वी आर फ्रॉम इलेक्ट्रोथर्म इंडिया लिमिटेड, वी आर टोटली 3 crore कंपनी एंड वी हैव सेवरल डिविजन्स। हियर वी हैव पार्टिसिपेटेड इन अवर इलेक्ट्रो टीएमटी विथ अवर इलेक्ट्रो टीएमटी प्रोडक्ट्स, इलेक्ट्रो टीएमटी बार्स एंड इलेक्ट्रा सोलर वाटर हीटर प्रोडक्ट। बेसिकली सर्जनम इज अ गुड एग्जीबिशन, वी विश बेस्ट ऑफ लक एंड बेस्ट विशेस फॉर स्पिन चैनल। मेरा नाम विनोद चौधरी है, मैं यहाँ करलोन में बिजनेस ऑफिसर हूँ। ये करलोन कंपनी जो है वो 52 ईयर्स ओल्ड है। यहाँ मतलब कि जो भी रिस्पॉन्स आ रहा है वो सबसे बढ़िया है और कंपनी की प्रोडक्ट है स्प्रिंग मैट्रेस है, फोम मैट्रेस है और कोयर मैट्रेस है, पिलो की रेंज भी है अपने पास और दूसरा बेडशीट्स भी है और फर्नीचर भी है, वो काफ़ी बढ़िया है। लाइफस्टाइल जो है वो करलोन का मैट्रेस से जो भी रेंज चाहिए वो मिल सकती है। सर्जनम में सबसे काफ़ी रिस्पॉन्स मिल रहा है, बेस्ट विशेस फॉर स्पिन टीवी, थैंक यू। माय नेम इज दिलीप आकुलिया, पॉल्स द इंटरेस्ट ऑफ इज माय फॉर्म एंड शिवधारा मार्बो ग्रेनाइट इज ऑल्सो माई फॉर्म। हम लोग बेसिकली फर्निशिंग में डील कर रहे हैं, फर्निशिंग वुडन फ्लोरिंग ट्रैक पावर ट्रैक वगैरह, बेड लिनन मैट्रेसेस, इनके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें, मार्बल है, सिरामिक्स है, ग्लास एल्यूमिनियम सेक्शन है, काफ़ी सारी चीज़ों में डील कर रहे मेरा नाम वीरेंद्र जसवाल है, मैं बॉम्बे से आया हूँ कनौजिया ब्रदर की तरफ से। हमारा काम है रॉट आयरन का फर्नीचर बनाना और सेल करना, तो हम यहाँ पे आए हैं सूरत पे। तो ये
सर्जनम की तरफ से एग्जीबिशन लगी हुई है। रिस्पांस अच्छा है। स्पेन टीवी चैनल के थ्रू मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा जो उन्होंने हमारा प्रोडक्ट यहाँ पे दिखाया है। थैंक यू। Myself Yogesh Goyal, the director of Lady Mora. Lady Mora is an Italian name with the Italian company. We are the official distributor in India for Lady Mora. So we have all kind of products for interior and architecture, which one is the unique for India market. And we have all kind of products which one we find from overseas. We have more than 7 to 8 retail outlets in India and 200 dealer network. So we enjoy Sajnam first time in Surat, and we appreciate Sajnam and Spin TV, which one. And I hope we can promote our products and Lady Mora in future with Spin TV and Sajnam. Thank you very much. Huzaifa from Hatem Glass. This is the interior product or glass, जो interior अंदर furniture glass, furniture में जो use होता है सब glass, सब designing glassing है, acid work से लेके fusion work है. This is a very best surgeon who is given us a chance to promote our business in this area, and we are very thankful to him. मेरा नाम प्रशांत है। वी आर डीलर फॉर विप्रो फर्नीचर्स। हमारा खुद का भी मैन्युफैक्चरिंग है और हम लोग विप्रो कंपनी के भी डीलर्स है। हमारा चेयर्स और मॉड्यूलर वर्क स्टेशन ऑफिस फर्नीचर्स का काम है।